गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। कल हमने क्या पढ़ा था कल हमने साउंड ऑफ ए। क्या पढ़ा था? साउंड ऑफ ए। अब हम इनका आगे का पढ़ते हैं। ओके, ये क्या है? ए डी। क्या है ये? साउंड कौन सा है? साउंड है ए। कौन सा है साउंड? ए। ओके, ये क्या है? ए डी। एम ए डी मेड, एम ए डी मेड, एल ए डी लेड, पी ए डी पेड, एस ए डी सेड, डी ए डी डेड, एच ए डी हेड, बी ए डी बेड, बी ए डी बेड। ये साउंड कौन सा है? ये साउंड है ए। कौन सा साउंड है? ये कल हमने कल भी पढ़ा था, आज हम इनको फिर से पढ़ रहे हैं। ये क्या है? ए आर, बी ए आर बार, डब्ल्यू ए आर बार, जे ए आर जार, एफ ए आर फार, एम ए आर मार, सी ए आर कार, टी ए आर टार। ओके, ये क्या है? ए एन। क्या है? ए एन, सी एन केन, एफ एन फेन, एम ए एन मेन, पी ए एन पेन, बी ए एन बेन, टी ए एन टेन, आर ए एन रेन। ओके, ये साउंड कौन सा है? साउंड ए। कौन सा है? ए। ए बेट, ए बेट, बी ए टी बेट, ए मेट, एम ए टी मेट, ए रेट, आर ए टी रेट, ए केट, सी ए टी केट, ए फेट, एफ ए टी फेट, ए बोल, ए वोल, ए कोल, ए मोल, ए होल, ए बी ए डबल एल बॉल, ए डब्ल्यू ए डबल एल बॉल, ए सी ए डबल एल कोल, ए एम ए डबल एल मोल, ए एच ए डबल एल होल। एन एक्स, एन आंट, एन एप, एन एप्पल, एन अल्फा। ओके, ये साउंड कौन सा है? ये साउंड ए है। कौन सा है साउंड? ए। ए बेट, बी ए टी बेट, ए केट, सी ए टी केट, ए बोल, बी ए डबल एल बोल, ए एक्स, एन एक्स, एन एक्स, ए एक्स एक्स। अब आपको ये देखना है कि यहाँ पे ए क्यों आया और यहाँ पे एन क्यों आया। इसमें क्या डिफरेंट है कि यहाँ पे एन क्यों आया और यहाँ पे ए क्यों आया। आपको ये देखना है यहाँ पे एन क्यों आया, क्योंकि इसमें फर्स्ट लेटर क्या है? वोवल्स है। क्या है? वोवल्स है। और इसमें फर्स्ट लेटर वोवल्स नहीं है और इसमें फर्स्ट लेटर वोवल्स है, तो यहाँ ए की जगह क्या आया? एन आया। क्या आया? एन आया। ओके, ये क्या है? ये इस चैप्टर के क्वेश्चन है। क्या है? क्वेश्चन है। ओके, तो हम क्या करते हैं अब हम इन क्वेश्चन को करते हैं। लुक एट द पिक्चर एंड मैच देम विथ 3 नेम। क्या करना है? इन पिक्चर को नेम से मिलाना है। क्या करना है? नेम से मिलाना है। फेन, एफ ए एन फेन। ये क्या है? क्या है ये? वेन, वी ए एन वेन। ये क्या है? टी ए पी टेप। ये क्या है? बी ए टी बेट। ये क्या है? सी ए टी केट। ये क्या है? ए एक्स एक्स। ये क्या है? सी ए आर कार। क्या है? कार। तो आपको क्या करना है? अपनी बुक में ऐसे ही आपको क्या करना है? ये कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है। क्या करना है? कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। ओके, क्या करना है? कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। इधर पिक्चर दी हुई है और इधर नेम दिए हुए हैं, इनको नेम को इनसे मिलाना है। ओके, लुक एट द पिक्चर एंड फिल इन द करेक्ट लेटर इन द ब्लैंक्स। इनमें क्या करना है? हमको करेक्ट लेटर राइट करना है। ओके, टी ए पी टेप, जे ए आर जार, पी ए एन पेन,
CAT केट। क्या है ये? साउंड ए है, तो इसमें यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे ए आएगा। क्या आएगा? ए। FAN फैन, BAT बेट, CAP केप, RAT रेट, VAN वेन, PAD पेड, MAT मेट, MAN मेन, CAN कैन, BALL बॉल, WALL वॉल, CAR कार। ओके, तो आपको क्या करना है? ये क्वेश्चन आंसर आपको अपनी बुक में मैच करने हैं और यहाँ पे ये करने हैं। ओके बच्चों, इनको आपको अच्छे से करना है। ओके बच्चों, इस चैप्टर को अच्छे से पहले पढ़ना है, फिर आपको ये कॉलम वाला करना है, कॉलम ए को कॉलम बी से मिलाना है और ये सेकंड ये आपको अपनी बुक में करना है। ओके बच्चों, और इनको अच्छे से आपको पढ़ना है। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, कल हम पढ़ेंगे नया टॉपिक। ओके, थैंक यू बच्चों।